बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मेरा नाम है डॉक्टर जहांगीर यासर और आज हम जिस मर्ज़ के ऊपर बात करने लगे हैं वो है स्नोरिंग। स्नोरिंग यानी कि खराटे लेना। इसके ऊपर बात करेंगे, कुछ आपको वजूहात बताएंगे, कुछ अलामात बताएंगे और आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताएंगे जिसके इस्तेमाल से जो स्नोरिंग या खराटे आने का मसला है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे इस चैनल डॉक्टर जहांगीर यासर को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि जो मेरी नई आने वाली वीडियोज़ है उसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक या शेयर ज़रूर किया करें। तो शुरू करते हैं स्नोरिंग यानी कि खराटों का आना। तो बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि रात को सोते हुए बहुत ज़्यादा वो खराटे लेते हैं, उनको खराटे आने का बहुत ज़्यादा मसला होता है जिसकी वजह से उनके जो आसपास के लोग हैं वो बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और इस चीज़ की शिकायत करते हैं क्योंकि इसकी वजह से उनकी जो नींद है ये टूट जाती है। और इसमें यह है कि जो लोग खराटे लेते हैं इन लोगों को नींद भी सबसे पहले आ जाती है क्योंकि ये लोग थके हुए होते हैं, थकावट की वजह से भी नींद जल्दी आ जाती है। मैं देखते हैं कि इसकी जो मेन वजह है वो क्या है। जो खराटे आने की मेन वजह है वो ये है कि हमारे मुंह के अंदर जो हलक के ऊपर जो हमारे सॉफ्ट पैलेट होता है ये ढीला हो जाता है जिसकी वजह से जो हमारी सांस की नाली या एयर पाइप है ये सोते हुए इसके ऊपर आके बैठ जाता है जिसकी वजह से जो सांस लेने में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, बहुत ज़्यादा रुकावट हो जाती है। और जो मरीज़ है इसको इसके जो सांस लेने में थोड़ा सा मसला आता है तो इससे ना जो इसका जो एयर पाइप का सुराख है ये बंद होने की वजह से एक साउंड, एक आवाज़ बाहर निकलती है जिसे स्नोरिंग या खराटे कहते हैं। तो इसके होने की और भी बहुत सारी वजूहत होती हैं जैसे कि नाक के बंद होने की वजह से और नेज़ल पॉलिप्स की वजह से भी ये मसला हो सकता है। इसके अलावा जो लोग शराब नोशी का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, इसके अलावा मोटापा भी इसकी वजह हो सकता है। जो टॉन्सल्स जो बड़े हुए होने की वजह से भी ये मसला हो सकता है या जो लोग सीधा लेट के सोते हैं ऐसे लोगों के अंदर भी ये मसला हो सकता है। और इसके अलावा जो लोग जिनको थकावट बहुत ज़्यादा होती है और ऐसे लोगों के अंदर भी ये खराटे आने का मसला बहुत ज़्यादा हो सकता है। इसके अलावा जिन लोगों को ठंड लगती है तो ऐसे लोगों के अंदर भी ये मसला हो सकता है। तो इसमें चंद एक जो अलामात है वो देखने को सामने आती हैं वो ये है कि रात को सोते हुए बहुत बड़े बड़े खराटे आते हैं जिसकी आवाज़ दूसरे कमरों तक भी जाती है। यानी कि जो खराटे हैं इनका साउंड बहुत तेज़ होता है, बहुत तेज़ किस्म के जो खराटे आते हैं। इसमें सांस लेने में भी बाज़ दफ़ा जो सोए हुए मरीज़ को मसला आ जाता है जिसकी वजह से उसकी जो नींद है ये बार बार टूटती है। बार बार नींद ना आने की वजह से सुबह को वो अच्छी तरह से हाश बशाश नहीं होता, उसकी नींद पूरी नहीं होती और उसके जो जिस्मानी थकावट है उसको और भी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो ये इसकी चंद एक वजूहात और अलामात मैंने आपको बता दी हैं। तो अब चलते हैं इसके इलाज की तरफ। तो इसके इलाज में जो होम्योपैथिक की पहली मेडिसिन है वो है हायोसाइमिस। हायोसाइमिस ये 30 पोटेंसी के अंदर लेनी है। इसकी जो मेन अलामत वो ये है कि जो खराटे हैं ये तेज़ आवाज़ वाले होते हैं जिसकी जो आवाज़ है ये साथ वाले कमरों तक जाती है। तो ऐसे अगर खराटे हैं तो उसके जो मरीज़ है उसको आपने हायोसामिस 30 पोटेंसी के अंदर देनी है। इसके 3 से 4 कतरे आधा घूंट पानी के अंदर डाल के दिन में 3 से 4 दफ़ा आप इस्तेमाल करें। तो इसमें जो दूसरी मेडिसिन है वो है चाइना चाइना 30। जिन लोगों को कमज़ोरी की वजह से या उनके अंदर कमज़ोरी होने की वजह से उनको ये स्नोरिंग का मसला होता है या उनको खराटे आते हैं तो ऐसे लोगों के लिए या रात को 12 बजे के बाद उनको खराटों का मसला हो जाता है तो ऐसे लोगों के लिए चाइना 30 बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। तो इसके भी आपने 2 से 3 कतरे आधा घूंट पानी के अंदर डाल के दिन में 3 से 4 दफ़ा आपने इसको इस्तेमाल करना है। इसके साथ जो खराटों का मसला वो भी ठीक हो जाएगा और जो जिस्मानी कमज़ोरी है वो भी इसके साथ ठीक हो जाएगी। तो इसमें जो तीसरी मेडिसिन है वो है लुमना माइनर। लुमना माइनर ये भी 30 पोटेंसी के अंदर लेनी है। जिन लोगों को नेज़ल पॉलिप्स का मसला है, उनके नाक के अंदर जो गिल्टी है उसके लिए साथ उनको खराटों का बहुत ज़्यादा मसला आ रहा है
तो ऐसे लोगों के लिए जो लुमना माइनर 30 बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ये 30 के अंदर लेनी है। इसके भी 3 से 4 कतरे आधा घूंट पानी के अंदर डाल के दिन में आपने 3 दफ़ा इसको इस्तेमाल करना है। तो अगर आपको गले में टॉन्सिल्स का आपको मसला है, टॉन्सिल्स की वजह से आपको खराटों का मसला बहुत ज़्यादा है, तो फिर आपने जो मेडिसिन लेनी है वो ब्राइटा कारब ये 30 के अंदर लेनी है। इसके भी 3 से 4 कतरे आधा घूंट पानी के अंदर डाल के दिन में 3 से 4 दफ़ा आपने इसको इस्तेमाल करना है। तो ये 3-4 मेडिसिन है जो खराटों के लिए, स्नोरिंग के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन है।